अगर कभी आसमान में दो ईगल ऐसे कलाबाजियां करते दिखे तो समझ जाना कि ये रोमांस से पहले का एग्जाम चल रहा है। दरअसल ईगल अक्सर मोहब्बत के मौसम में इस रिचुअल को करते हैं जिसे डेथ स्पाइरल कहा जाता है और इसमें मेल और फीमेल ईगल पहले आसमान की ऊंचाइयों में जाते हैं और फिर एक दूसरे के पंजों को पकड़कर जोर जोर से घूमते हुए तेजी से नीचे आने लगते हैं, ये देखने के लिए कि पार्टनर में कितना दम है। जिसके बाद इस खतरनाक स्टंट के लास्ट में इन्हें जमीन से टकराने से ठीक पहले एक दूसरे को छोड़कर वापस उड़ना होता है, वरना और जो ईगल इस टेस्ट में पास हो जाते हैं वो लैला मजनू बन जाते हैं।